ये जो लोग कहते हैं ना कि स्पोर्टिंग स्पिरिट, oh no problem, we came here to play, somebody has to win, somebody has to lose. एक मिनट, कुछ नहीं होता ये सब जीतने आते हैं और हार जाते हैं तो बाबा बन जाते हैं। खेल में दो ही चीजें, या तो जीत होती है, हार होती है। और अगर तैयारी तगड़ी है ना तो हमें जीतना है। हारने वालों को कोई नहीं पूछता। चांद पे पहला कौन आदमी गया था सबको याद है, दूसरा कौन गया किसका चच्चा था किसी को नहीं याद। याद रखिए, पहला बनना बहुत जरूरी है, उसके लिए जिद बहुत जरूरी है।